दोस्तों आज मुझे अपनी मिनी सिटी में मड ट्रक बनाना था, तो उसके लिए मैं अपने डंपर ट्रक को लेकर आ गया हूँ पुराने वाले फार्म पर। और तेज बारिश और आंधी की वजह से देखो इसकी हालत क्या ही हो चुकी है। कोई बात नहीं, वैसे भी हम इसको तोड़कर एक बड़ा नया फार्म बनाने ही वाले थे। अब मैंने अपने डंपर ट्रक में काफी सारी मिट्टी को लोड कर लिया है। देखने में तो इतनी कम लग रही है, लेकिन हमारा ट्रक इसको नहीं खींच पा रहा है। और दोस्तों रिसेंटली ही मैंने अपनी थार को मॉडिफाई करके रिस्टोर कर दिया है। थार इतनी ज्यादा पावरफुल हो चुकी है कि आगे चलाने पर ट्रैक्टर की तरह स्टंट करती है। और आपको तो पता होगा जी वैगन की तरह 360 भी मारती है। तो अभी मैंने इसको डंपर से बांध दिया है। स्टार्टिंग में तो इसको भी स्ट्रगल हो रहा था, लेकिन 4x4 लगाने के बाद तो इसको आसानी से खींच कर ले जाने लगी। जल्दी ही दोस्तों मिनी सिटी पर काम दोबारा से स्टार्ट होगा, तो सब्सक्राइब कर लेना।